क्या माल है यार। कुछ हड्डियों को देखकर लोमड़ा का माइंड सेट बदल जाता है। वहाँ जाता कि शेर, हे प्रभु, हे हरिनाम। इन लोग अपने में ही खींचा खींची करने लगते हैं, जिसकी वजह से हिरण भड़क जाता है। लेकिन शेर खरकट था। हिरण के चक्कर में बाल बच गया रे देवा। माँ खराब हो जाएगा। मैं माँ हिरण के चक्कर में दोनों साड़ पर गिरे थे। अब तू गया बेटा। हे प्रभु, नेक्स्ट पार्ट के लिए यस या नो में बताइए, हम समझ जाएंगे।